बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको पीटीके 22 टेबलेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, ये टेबलेट्स कार्बोविज टेबलेट के नाम से आती हैं, जो कि बहुत ही अच्छा वर्क करती हैं अगर किसी इंसान को अब्डोमेन में बहुत ज्यादा गैस जो है ना वो इकट्ठी होती हो, या फिर उनकी इंटेस्टाइन में गैस जो है ना वो घूमती हो। यानी दोस्तों, ऐसे अफराद जिनका स्टमक कमजोर हो गया हो और उसकी वजह से बहुत ज्यादा गैस जो है ना वो बनती हो, और पेशेंट को इस तरह मालूम हो कि उसकी जो गैस है वो पेट से बाहर जो है ना वो नहीं जाती, पेट की इंटेस्टाइन में वो बार बार घूमती रहती है। इन दोस्तों, ये मेडिसिन खास तौर पे ऐसे अफराद के लिए बहुत अच्छा वर्क करती है जिनको स्टमक वीकनेस देखने को मिलती हो और उसकी वजह से पेशेंट के अब्डोमेन में गैस जो है ना वो अकोमुलेट होती हो। तो इसकी वजह से पेशेंट को तमाम किस्म के सिम्टम जो है ना वो आते हो, यानी बार बार डकारें आती हो, या फिर पेशेंट को बार बार इरेक्शन जो है ना वो देखने को मिलती हो। तो इन तमाम केसेस में ये मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको इस टैबलेट के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन दूंगा। इसे हम कौन कौन सी डिजीज में इस्तेमाल कर सकते हैं उसके मुताबिक इंफॉर्मेशन दूंगा। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। दोस्तों, पीटीके 22 टैबलेट्स जो कि कार्बोवेज टैबलेट के नाम से आती हैं। दोस्तों, ये टैबलेट बहुत अच्छा वर्क करती हैं अगर किसी इंसान के अब्डोमेन में बहुत ज्यादा गैस अकमुलेट होती हो, या फिर उनको गैस जो है ना वो खारिज ना होती हो, या फिर गैस जो है ना वो इंटेस्टाइन में बार बार जो है ना वो मूव करती हो। तो उसकी वजह से पेशेंट को बहुत किस्म के सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलते हैं। तो इन तमाम केसेस से पेशेंट को निकालने के लिए ये टैबलेट बहुत अच्छा वर्क करती हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि इससे हम कौन कौन सी डिजीज में इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोस्तों, ये जो टैबलेट है ये ज्यादातर गैस, डकार, या फिर स्टमक वीकनेस, या फिर इंडाइजेशन, और इसके साथ अगर किसी इंसान का सांस जो है ना वो फूलता है, तो ऐसे केस में ये ड्रॉप में टैबलेट जो है ना बहुत अच्छा वर्क करती हैं। सबसे पहले ये जो टैबलेट्स है ये फ्लैटुलेंस के केस में बहुत अच्छा वर्क करती हैं। यानी दोस्तों, फ्लैटुलेंस एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें पेट में बहुत ज्यादा गैस जो है ना वो बनती है। जैसे ही इंसान या पेशेंट खाना खाता है तो उसका पेट जो है ना वो फूल जाता है, और उसके साथ पेशेंट को एक डकारे या फिर एक इरेक्शन जो है ना पेशेंट को देखने को मिलती है। तो ऐसे केस में ये मेडिसिन टैबलेट बहुत अच्छा वर्क करती है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट, इसे हम इंडाइजेशन के यानी बदहजमी केस में ये टैबलेट बहुत अच्छा वर्क करती हैं। इन दोस्तों, ऐसे अफराद जिनको खाना खाने के बाद पेट में जलन देखने को मिलती हो, खाना अच्छे से हजम ना होता हो, या पेशेंट थोड़ी सी खुराक खाने के बाद भी पेट को ऐसा महसूस हो कि पेट भरा हुआ है, तो ऐसे केस में ये टैबलेट बहुत अच्छा वर्क करती हैं। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जिस डिजीज में हम इस्तेमाल कर सकते हैं वो है इरेक्शन, यानी मुसलसल डकारे आना। इन दोस्तों, ऐसे अफराद जिनको खट्टी डकारें जो है ना वो बार बार देखने को मिलती हो, या डकारों में बहुत बदबूदार स्मेल जो है ना वो देखने को मिलती हो, ऐसा महसूस होता हो कि गैस ऊपर की तरफ चढ़ती हो, या फिर चेस्ट में एक जलन जो है ना वो पैदा होती हो, तो ऐसे केस में भी ये टैबलेट्स जो है ना बहुत अच्छा वर्क करती हैं। उसके बाद दोस्तों, पेट के ऐसे अफराद को मालूम होता है कि पेट में जो है ना वो बहुत ज्यादा भारीपन या फिर एक अफारा की कफी जो है ना पेशेंट को देखने को मिलती हो। खाना खाने के बाद पेशेंट को ऐसा महसूस होता है कि उसके जो कपड़े पहने हुए हैं वो तंग हो गए हैं, या फिर उसको बहुत ज्यादा पेट भरा जो है ना वो मालूम होता है। तो ऐसे अफराद के लिए भी ये टैबलेट बहुत अच्छा वर्क करती हैं। और उसके बाद दोस्तों, ऐसे अफराद जिनको खाना खाने के बाद इस तरह महसूस होता है कि उनका सांस जो है ना वो फूल रहा है, तो उससे चला नहीं जा रहा, तो इस तरह के अफराद के लिए भी ये टैबलेट जो है ना बहुत अच्छा वर्क करती है। यानी दोस्तों, ऐसे अफराद जिनका स्टमक वीक हो और जैसे इंसान खाना खाता हो तो वो पेट जो है ना वो गैस से भर जाता हो, और उसकी वजह से पेशेंट को एक कमजोरी या वीकनेस जो है ना वो देखने को मिलती हो, और इसके साथ पेशेंट को जिस्मानी और फिजिकल वीकनेस का सिम्टम जो है ना साथ देखने को मिलता हो। तो ऐसे तमाम अफराद के लिए भी ये टैबलेट जो है ना बहुत अच्छा वर्क करती हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको बताता हूँ कि आप कौन कौन से सिम्टम आपको देखने को मिलते हो तो आप ये टैबलेट जो है ना वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, ऐसे अफराद जिनको बहुत ज्यादा गैस जो है ना वो बनती हो, और गैस के साथ पेशेंट को अफारा जो है ना वो देखने को मिलता हो,
इन दोस्तों ये टैबलेट गैस को भी कम करती हैं और इसके साथ अफारा को भी कम करती हैं। और इसके साथ पेशेंट को बार बार जो है ना वो इरेक्शन होते हैं और डकार आते हो तो उनको भी ये टैबलेट जो है ना वो कम करती हैं। और इसके साथ पेशेंट को इंडाइजेशन जो है ना वो बेहतर करती हैं, ताकि स्टमक की वीकनेस को भी इंप्रूव करती हैं। और उसके साथ चेस्ट में एक बर्निंग का सेंसेशन जो है ना उसको भी कम करती हैं। और इसके साथ पेशेंट की इंडाइजेशन को भी खत्म करके साथ साथ जो वीकनेस है उसको भी खत्म करती है। यानी दोस्तों ये स्टमक वीकनेस को बहुत अच्छी तरह खत्म करती है और स्टमक वीकनेस के साथ साथ इंडाइजेशन को भी इंप्रूव करती है और इसके साथ होने वाली जो गैस है उसको भी खत्म करती है। तो अब मैं दोस्तों आपको बताता हूँ कि इसमें कौन कौन सी मेडिसिन जो है ना वो इस्तेमाल की गई है और वो कैसे इन तमाम सिम्टम से पेशेंट को निकालने के लिए अपना किरदार अदा करती हैं। इसमें सबसे पहले दोस्तों मेडिसिन जो इस्तेमाल की गई है वो है कार्बोवेच। दोस्तों जो कार्बोवेच होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है अगर किसी इंसान के जिस्म में ऑक्सीजन का लेवल कम हो। इन दोस्तों ऐसे अफराद जिनके जिस्म में ऑक्सीजन का लेवल कम हो और उनकी खुराक अच्छे से हजम ना होती हो, पेट में बहुत ज्यादा गैस बनती हो, तो ऐसे अफराद के लिए कार्बोवेज होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छी तरीके से गैस को भी खत्म करती है और उसके साथ जो पेशेंट को बार बार डकारें आती हैं उसको भी खत्म करती है। तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है इंडाइजेशन के केस में और जिसमें ऑक्सीजन का लेवल इंप्रूव करने के केस में। तो उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि इस टैबलेट में डली हुई है वो है नेक्सोमिका। दोस्तों नेक्सोमिका इंटेस्टाइन की बहुत ही अहम मेडिसिन है। ऐसे अफराद जिनकी इंटेस्टाइन वीक है, इंटेस्टाइन कमजोर है और उसके साथ पेशेंट को खुराक के खाने के बाद पेशेंट को बहुत ज्यादा गैस बनती हो, गैस ऊपर की तरफ शिफ्ट होती हो, तो ऐसे अफराद के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन नेक्सोमिका बहुत अच्छा वर्क करती है जो कि इस टैबलेट में डली हुई है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो मेडिसिन इस टैबलेट में डली हुई है वो है लाइकोपोडियम। दोस्तों लाइकोपोडियम होम्योपैथिक की बहुत ही अहम मेडिसिन है। ऐसे अफराद जिनको बहुत ज्यादा गैस बनती हो और इसके बाद पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन का इश्यू हो तो ऐसे अफराद के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन लाइकोपोडियम बहुत अच्छा वर्क करती है जो कि इस टैबलेट में डली हुई है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन जो कि इस टैबलेट में डली हुई है वो है चाइना। दोस्तों चाइना इंटेस्टाइन की वीकनेस की बहुत ही अहम मेडिसिन है। ऐसे अफराद जो कि एनेमिक है और उसके साथ बहुत ज्यादा उनको गैस बनती हो और पेशेंट जब भी खाना खाता हो तो उसको एक वीकनेस जो है ना वो महसूस होती हो और चलते वक्त उसको एक बहुत ज्यादा जोर लगाना पड़ता हो। इन दोस्तों चाइना होम्योपैथिक मेडिसिन की वीकनेस की बहुत अहम मेडिसिन है और उसके साथ डाइजेशन को भी इंप्रूव करती है जो कि इस टैबलेट की कॉम्बिनेशन में डली हुई है। दोस्तों ये टैबलेट बहुत अच्छे तरीके से इंटेस्टाइन की वीकनेस को भी कवर अप करती है और उसके साथ इंटेस्टाइन को इंप्रूव करती है, डाइजेशन को इंप्रूव करती है, गैस को खत्म करती है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं ताकि आप मेरी नई आने वाली वीडियो के बारे में अपडेट रह सकें। दोस्तों मैं ऐसे ही रोज डिजीज रिलेटेड नॉलेजेबल वीडियो लाता रहता हूँ, ताकि इसके लिए जरूरी है आप मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।